तुम लोग मुझे ढूंढ रहे हो, मैं तुम्हारा यहाँ इंतजार। सुमन जी पचास पचास को सूद जब कोई रिश्वत लेता है तो सब कहते हैं मतले भरना। मुस्कुराते हैं डीजे सुमन रिमिक्स खोल दिया गया। खोल दिया से लोगों के हाथ में गन नहीं होगी तो वो एक दूसरे को चाकू से मारेंगे, चाकू नहीं रहेगा तो डंडे से मारेंगे, लेकिन मारेंगे जरूर।